क्या आपके घर में ये कफ सिरप है तो सावधान हो जाइए। WHO ने भारत में बिकने वाले 3 सिरप पर बड़ा अलर्ट जारी किया है। नाम सुन लीजिए, कोल्ड्रिफ, रेस्पीफ्रेश TR और रिलीफ सिरप। इन 3 सिरपों में मिला है खतरनाक जहर केमिकल डाईएथिलीन ग्लाइकोल। मध्य प्रदेश में कई बच्चों की मौत के बाद WHO ने जांच कर ये रिपोर्ट जारी की है। कहा गया है इन सिरप में जहरीले तत्व 500 गुना ज्यादा पाए गए। ये केमिकल किडनी को बुरी तरह नुकसान पहुंचाता है, लीवर डैमेज करता है और कई मामलों में बच्चों की तुरंत मौत तक हो गई। WHO ने साफ कहा, इन सिरप का इस्तेमाल तुरंत बंद करें। अगर आपके घर में ये बोतलें हैं, उन्हें तुरंत फेंक दें या वापस करें।